बच्चा हर रात सिर्फ खांस रहा है, वीज नहीं है। लोग कहते हैं थोड़ा वायरल होगा, एंटीबायोटिक्स ले लो। लेकिन अगर ये पैटर्न रिपीट हो रहा है, ये एस्थमा हो सकता है। कॉफ वेरिएंट एस्थमा होती है बिना वीज के। एक्सरसाइज के बाद खांसी, रात में डिस्टर्ब करने वाली ड्राई कॉफ, ये सटल साइंस हैं जो ऑफन मिस होते हैं। इनहेलर ट्रीटमेंट अर्ली शुरू हो तो लंग्स नॉर्मल ग्रो करते हैं। लेट डायग्नोसिस इज इक्वल टू परमानेंट लंग डैमेज का रिस्क। मैं डॉक्टर हूं और पेरेंट्स को ये कहना चाहता हूं, सिर्फ वेट मत करो, सिम्टम्स को ऑब्जर्व करो, अपने चाइल्ड का पैटर्न नोटिस करो। कमेंट में लिखो विल चेक या फेस द सेम सिचुएशन।